बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर का डिस्कशन आज है न्यूटन फार्मूला लैपलास करेक्शन। न्यूटन साहब ने जब इसको कैलकुलेट किया तो उन्होंने निकाला 280 मीटर पर सेकंड, जिसको करेक्ट किया लैपलास ने और उन्होंने निकाला 330 मीटर पर सेकंड। न्यूटन के 280 के हिसाब से 16% एरर हो रहा था, लैपलास में किसी तरह का कोई एरर नहीं हुआ। इन्होंने न्यूटन साहब ने आइसोथर्मल कंडीशन में जहाँ टेम्परेचर कांस्टेंट होता है उस पर निकाला, इन्होंने एडियाबैटिक कंडीशन पर निकाला। न्यूटन साहब ने कहा कि ये स्लो होता है, प्रोसेस जो होता है स्लो होता है। इन्होंने कहा कि नहीं, ये प्रोसेस जो होता है वो फास्ट होता है। और इन्होंने जो फार्मूला यूज किया, न्यूटन साहब ने जो फार्मूला यूज किया वो बॉयल्स लॉ फार्मूला यूज किया, पी वी इज इक्वल टू के, और इन्होंने पी वी पावर गामा इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट यूज किया। ये गामा यूज करने के कारण ये लैपलास के अंदर में करेक्शन आ गया। लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर, आपके सहयोग की अपेक्षा है।